वेलकम टू कंपटीशन एक्सप्रेस। स्टूडेंट्स, ये हमारा चौथा वीडियो है। इससे पहले हम लोगों ने 3 वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। इस वीडियो को देखने से पहले आप सभी लोग पहले इस वीडियो को ज़रूर देखिए, क्योंकि अगर आप ये 3 वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको ये समझ में नहीं आने वाला है। तो पहले पिछले वीडियो को अच्छे से देखिए, उसमें जो भी क्वेश्चंस कराए हैं उस सबको देखिए, वीडियो के स्किप नहीं करना है। आप इतने सारे वीडियोस देखते हैं यूट्यूब पे, मनोरंजन करते हैं, उसको स्किप भी नहीं करते हैं। जबकि उन सबसे आपका करियर नहीं बनने वाला, उससे बस मनोरंजन होता है, वो सब टाइम पास है। लेकिन ये टाइम पास नहीं है। ये एक क्वेश्चन हो सकता है आपको आगे चल के नौकरी दिवा दे, या इस एक क्वेश्चन के कारण आप नौकरी से पीछे रह जाए। तो छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखिए और पिछले वीडियोस को अच्छे से देख लीजिए, तभी इस पे आइए। ये जो हमारा वीडियो है, ये है टाइप 3 का वीडियो है, अल्फ़ाबेट का। और इस अल्फ़ाबेट में जो है हम लोग पढ़ने वाले हैं, ये जो टाइप है इसका नाम है बेस्ड ऑन रिवर्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट। अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के व्युत्क्रम पे आधारित। हम रिवर्स बोले, व्युत्क्रम बोले, उल्टे क्रम बोले या विपरीत क्रम बोले, बात बराबर है। तो इस पे आधारित प्रश्न आते हैं। इस पे आधारित प्रश्न क्यों आते हैं, उसका एक छोटा सा कारण है। अगर मैं आपको बोलूँ कि ए से लेकर जेड तक जो है आप सुनाइए, बोलिए ABCD सुनाइए ए से जेड तक, तो हो सकता है आप एक सांस में धड़धड़ा दें। लेकिन अगर मैं आपसे बोलूँ कि नहीं, इसको उल्टा सुनाइए, जेड से लेकर ए तक सुनाइए, तो हो सकता है अच्छे अच्छे स्टूडेंट के पसीने छूट जाए। इसमें काफ़ी लोग उलझ जाएंगे। एग्जामिनर भी इसी का फ़ायदा उठाते हैं। हम लोग सीधा याद करते हैं, एग्जामिनर उल्टे पे क्वेश्चन दे देता है और यही हमें एग्जाम में फंसाता है। लेकिन हम आपको ऐसा कुछ टेक्निक बताएंगे, कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स बताएंगे जिससे ये क्वेश्चन आपके लिए एकदम ईजी हो जाएगा। और विद इन 1 मिनट तो बहुत बड़ी चीज़ हो गई। आप 30 से लेकर 40 सेकेंड के बीच में क्वेश्चन कर लोगे, अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस किया है तो चलिए कुछ छोटी मोटी बातें हैं उसको पहले समझ लेते हैं। याद रखिएगा, अंग्रेजी वर्णमाला अगर सीधा हो तो कुछ इस टाइप का होता है, जिसमें ए बाएं से पहला होता है और जेड बाएं से 26वां होता है। वहीं अगर अंग्रेजी वर्णमाला सीधा हो तो जेड दाएं से पहला होता है और ए दाएं से 26वां होता है। वहीं अगर हम अंग्रेजी वर्णमाला को पलट कर कुछ ऐसे लिख दे, तो उसमें जेड अब बाएं से पहला हो जाता है और ए बाएं से 26वां हो जाता है। लेकिन वहीं अगर हम दाएं साइड से देखें तो ए पहला हो जाता है और जेड 26वां हो जाता है। यानी कहने का मतलब, लेटर्स को उल्टे क्रम में लिख देने पर उनका पोजीशन नंबर भी गड़बड़ हो जाता है। जैसे बाएं छोर से पहले सी तीसरा होता है, अब पलटने के बाद बाएं छोर से एक्स तीसरा हो जाएगा। अगर मैं आपको बोलूं कि अंग्रेजी वर्णमाला को पलटने के बाद बाएं छोर से चौथा अक्षर कौन सा होगा, तो आप फटाक से डी आंसर मत देना। डी तो होगा ही नहीं। क्यों? यहाँ एक छोटा सा शब्द यूज किया, पलटने के बाद। तो अंग्रेजी वर्णमाला को पलटने के बाद हमारे दिमाग में ये बात तो है कि हाँ, सभी लेटर्स का जो पोजीशन नंबर है वो गड़बड़ हो जाता है। जहाँ ए पहला होता है पलटने के बाद, वहीं ए बाएं छोर से 26वां हो जाता है, सब गड़बड़ हो गया। तो हम चौथा अक्षर डी नहीं लिख सकते हैं, ये गलत है। तो हमारे पास क्या चाह रहा है? तो हमारे पास टेक्निक क्या है कि हम पहले ABCD को लिख ले, फिर ABCD को पलट के ऐसे लिख ले, और पलटने के बाद अब बाएं से चौथा गिनते हैं, तो बाएं से पहला, दूसरा, तीसरा, और ये रहा चौथा। कौन चौथा हो जाएगा? W। हाँ, ये आंसर है। तो आपने देखा, विपरीत क्रम कर देने पे हमारा आंसर बदल गया। अब आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे, सर इतना मेहनत करके आपने याद करवाया कि ए का रट लो, ए का कोड होता है पहला, बी का दूसरा, इसी तरह जे का 10, क्यू का 17, तो ये तो याद करना बेकार हो गया। तो इस सिचुएशन के अनुसार देखें तो सच में लग रहा है बेकार हो गया। लेकिन ये बेकार नहीं हुआ यदि आपने इसको अपने तरीके से इस्तेमाल किया तो। अगर आपने सिर्फ और सिर्फ यही चीज याद किया है, जैसे ए का पहला, एच का 8, एस का 19, अगर आपने ये चीजें याद किया है तो ये बेकार नहीं है। मैं आपको बताऊंगा, एक टेक्निक है, उस टेक्निक से हम इसको बनाएंगे। जैसे कि एक कहावत होता है कि कुछ लोग सिचुएशन के अनुसार ढल जाते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं पराक्रमी लोग जो सिचुएशन को अपने अनुसार ढाल लेते हैं। आपको वही बनना है। आपको क्वेश्चन के अनुसार नहीं ढलना है, बल्कि क्वेश्चन को अपने अनुसार ढाल लेना है। इसी में चालाकी है। अब ये क्या चालाकी, इसको मैं समझाता हूँ। मैंने अभी थोड़ा देर पहले पूछा था क्वेश्चन की लेफ्ट साइड से चौथा अक्षर कौन होगा यदि अंग्रेजी वर्णमाला को उलट दिया जाए, उल्टे क्रम में लिख दिया जाए। तो चौथा अक्षर उस स्थिति में हमारा जो है डी ना होकर डब्ल्यू होगा। इसके लिए आपने क्या किया, पहले ABCD को लिख लिया, फिर उसको उल्टा करके लिख लिया, फिर गिन लिया।
लेकिन इसमें आप ही सोचिए कितना समय जाया होगा। और साथ ही साथ यदि क्वेश्चन और कॉम्प्लेक्स हो गया, बहुत कॉम्प्लेक्स बना दिया है क्वेश्चन को, तब ऐसा करना कितना बेकार और बोरिंग लगेगा, और अभी एग्जाम में प्रेशर काफी होता है, एरर होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो हम इस मेथड को फॉलो नहीं करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, हम इतना जानते हैं कि पलटने से पहले जो लेटर इधर होता है, पलटने के बाद वो लेटर इधर चला जाता है। तो हम एक काम करते हैं, पलटने से पहले जो लेटर दाएं साइड तरफ होगा, पलटने के बाद वही लेटर बाएं छोर में आ जाता है। हम एक काम करते हैं, हम उल्टा चलते हैं, हम पलटते ही नहीं है, अल्फाबेट को ऐसे ही छोड़ देते हैं, हम क्वेश्चन में बदलाव कर देते हैं। क्वेश्चन पूछा बाएं से चौथा कौन, हम बनाएंगे दाएं से चौथा कौन। वो पूछा बाएं से चौथा कौन, और हम निकालेंगे दाएं से चौथा कौन, हम ये निकालेंगे। तो हम एक काम करते हैं, लेकिन इस केस में, इस मेथड में आपको अल्फाबेट को पलटने की आवश्यकता नहीं है। ये सब जो है फालतू का वर्क करने की आवश्यकता नहीं है, आपका समय काफी बचेगा। तो ये वाला गलती कभी भूल के नहीं करना है, पलटने वाला। आपको अपने दिमाग में हमेशा सिर्फ और सिर्फ ये सीधा वाला याद रखना है बस। तो मैं अगर बोलूँ कि लेफ्ट साइड से चौथा अक्षर कौन सा होगा यदि अंग्रेजी वर्णमाला को पलट दिया जाए, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको क्वेश्चन में देखना है, अच्छा अंग्रेजी वर्णमाला को पलट रहा है, बस हम एक काम करते हैं, हम अंग्रेजी वर्णमाला को नहीं पलटेंगे, बल्कि हम क्वेश्चन को ही पलट के रख देते हैं। हम लेफ्ट को बस राइट पढ़ेंगे, और हम निकालेंगे इसमें पुराने वाले में ही बिना पलटे हुए, लेफ्ट के बजाय राइट से चौथा निकालेंगे, दाएं से चौथा अक्षर कौन सा होगा ये निकालेंगे। तो बिना, अगर हम ना पलटे तो दाएं से चौथा हो जाएगा, ये रहा पहला, ये रहा दूसरा, ये रहा तीसरा, अच्छा ये रहा दाएं से चौथा रहेगा डब्लू। अब देखिए जादू हो गया कि नहीं हो गया। हम पलटने के बाद भी बाएं से चौथा ये डब्लू आ रहा था, और अगर हम अल्फाबेट को नहीं पलटे तो वही अक्षर दाएं से पहले चौथा था। बस इसी छोटे से टेक्निक को हमने जो है अपना एक हथियार बना लिया, कि जो पलटने के बाद जो अक्षर दाएं से जयवा होता है, पलटने के पहले वही अक्षर दाएं, सॉरी, पलटने के बाद जो अक्षर बाएं साइड से जिस स्थान पे होता है, पलटने से पहले वही अक्षर दाएं साइड से उसी स्थान पे होता है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, इससे काफी आसानी से आप क्वेश्चन को बना सकते हैं। चलिए आइए कुछ क्वेश्चन करते हैं, बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा आपको। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, इसलिए धैर्य बनाए रखिएगा, और हड़बड़ा के जो है स्किप वगैरह नहीं कीजिएगा। क्वेश्चन है, अंग्रेजी वर्णमाला में को अगर हम उल्टे क्रम में लिख दे तो दाएं छोर से 12वां अक्षर कौन सा होगा, ये बताइए। अच्छा, राइट से 12वां बोला, हम कुछ नहीं करेंगे, हम पढ़ेंगे। अच्छा, अंग्रेजी वर्णमाला को उलट रहा है, एक काम करते हैं, हम अंग्रेजी वर्णमाला को उल्टेंगे, उससे अच्छा हम क्वेश्चन को ही उलट देते हैं। हम दाएं से 12वां नहीं, हम बाएं से 12वां अक्षर को देखते हैं, क्योंकि हम जानते हैं उलटने के बाद जो अक्षर दाएं से 12वां होगा, ठीक उलटने के पहले वही अक्षर बाएं से 12वां रहा होगा। तो हम एक काम करते हैं, हम दाएं से 12वां नहीं देखेंगे, हम बाएं से 12वां देखेंगे। और हमको मालूम है बाएं से 12वां अक्षर कौन होता है, आपको याद है बाएं से 12वां अक्षर एल होता है। तो इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा। चलिए इस क्वेश्चन में अभी अगर आपको कुछ डाउट है तो अगले क्वेश्चन में आपका सारा का सारा डाउट मैं क्लियर कर दूंगा। तो इस क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन है, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को पलट दिया जाए तो बाएं से 12वां अक्षर कौन होगा। आपको बाएं से 12वां अक्षर निकालना है। अच्छी बात है। तो एक तरीका यह है कि हम पहले इस क्वेश्चन को ले, हमें पूछा बाएं से 12वां। हम एक काम करेंगे, हम अंग्रेजी वर्णमाला को पलटने वाले नहीं, हमारे पास उतना टाइम नहीं है, तो हम एक काम करेंगे, बस बाएं को दाएं पढ़ लेना है। बाएं ना पढ़ के क्या पढ़ना है, दाएं पढ़ लेना है। बाएं से 12वां के बजाय हम निकालेंगे दाएं से 12वां। और आपको मालूम है, अगर लेकिन ये जो हम निकालेंगे, इस स्थिति में हम अंग्रेजी वर्णमाला को पलटेंगे नहीं। तो यदि हम अंग्रेजी वर्णमाला को नहीं पलटे, ए से लेकर जेड तक ही रहने दे, और यदि हम दाएं से 12वां निकालें, तो मैंने आपको बताया था कि दाएं से 12वां तो आपको याद ही नहीं होगा, क्योंकि मैंने आपको बाएं छोर से दाएं छोर की ओर याद करवाया था, जैसे ए का एक, बी का दो, ऐसे याद करवाया था। ये तो आपसे उल्टा निकालना है। मैंने पिछले टाइप में टेक्निक बताया था
कि अगर अंग्रेजी वर्णमाला को सीधा सीधा रख दिया जाए और दाएं से पूछे तो आपको उस दाएं वाले रैंक को कन्वर्ट कर लेना है बाएं वाले रैंक में। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको दाएं से 12वां निकालने के लिए आपको ये सोचना है कि 12 में ऐसा हम क्या जोड़े कि वो 27 हो जाए। तो 12 में ऐसा क्या जोड़े कि 27 हो जाए, तो 12 में अगर हम 15 जोड़ देते तो 27 हो जाएगा, यही 15 उसका लेफ्ट से रैंक हो जाएगा। देखिए क्या क्या हुआ यहाँ पे, हुआ क्या क्या कि पहले जो बाएं से पूछा हम पहले उसको दाएं पढ़ लिए। दाएं से 12वां अक्षर निकालना है, दाएं से 12वां अक्षर हमें नहीं पता है, तो हम एक टेक्निक का यूज किए। कौन वाला टेक्निक, ये वाला टेक्निक। हम 12 में ऐसा क्या जोड़े कि 15 हो जाए, यानी कि फाइनली ये कह रहा है कि बाएं से 15वां अक्षर, और बाएं से जो 15वां अक्षर है वो होता है हमारा ओ, यानी आंसर हो जाएगा हमारा ए। यानी अंग्रेजी वर्णमाला को पलटने के बाद, ठीक है, बाएं से जो 12वां अक्षर है वो आपका दाएं से जो है वो सॉरी दाएं से बोल रहे हैं, जो 12वां अक्षर है वो ओ हो जाता है। ठीक है, इस तरह से कुछ लोग चाहेंगे तो इसी टेक्निक को एक और टेक्निक में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्या टेक्निक है, अच्छा सर बाएं से 12वां बोला, हम यहीं पे क्यों ना सोच ले सर 12 में ऐसा क्या जोड़े कि वो 27 हो जाए। तो 12 में हम जोड़ेंगे क्या, 15। अच्छा सर ये बाएं से बोला है ना 15, तो सर ओ का होता है, तो हो गया वो आंसर। ऐसे भी आप बना सकते हो। इस तरह से जो है हम लोग इसको देखते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन में आते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, बस ये पढ़ने की देरी है कि आपको क्वेश्चन में थोड़ा मॉडिफिकेशन करना होगा, क्वेश्चन में थोड़ा बदलाव करना होगा। क्या करना होगा, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो दाएं से 12वां अक्षर कौन होगा। हम कुछ नहीं करेंगे, हम दाएं को दाएं नहीं पढ़ेंगे, हम दाएं को बाएं पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पे आप थोड़ा सतर्क हो जाइए। सतर्क क्या हो जाए, यहाँ सिर्फ एक बार दाएं नहीं बोला, देखिए क्या बोला, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो दाएं से 12वें अक्षर के दाएं 10वां अक्षर कौन होगा। अगर जब ऐसा हो जाए क्वेश्चन में तो क्वेश्चन को थोड़ा घुमा दिया कि नहीं, आपसे ये नहीं पूछा कि दाएं से 12वां कौन होगा, घुमा के पूछ रहा है कि दाएं से 12वें अक्षर के दाएं 10वां अक्षर। मैंने बोला था जब भी टाइप 2 में बोला था कि जब भी ऐसा क्वेश्चन दे तो आपको एक फाइनल रैंक निकालना होता है, और इस भाषा को आपको एक फॉर्मूला में कन्वर्ट करना होता है। 4 फॉर्मूला होता है, सब टाइप 2 में मैंने बता दिया है। तो मैंने बोला था इसको कैसे फॉर्मूला में कन्वर्ट करेंगे, तो इसको जो है आपके सामने मैं लिख के दिखा रहा हूँ। देखिए, दाएं से 12वें अक्षर के दाएं 10वां अक्षर, ये भाषा में लिखा हुआ है, इसको फॉर्मूला में कन्वर्ट करना है। जैसे एक बार दाएं बोला तो उसके लिए राइट लिख दिया, फिर इस दाएं के बाद एक संख्या दिया 12 तो उसके लिए 12 लिख दिया, फिर उसके बाद फिर दाएं बोला तो फिर उसके लिए राइट लिख दिया, और फिर उसका नंबर दिया तो उसके नीचे लिख दिया। अब हम कुछ काम करेंगे, क्या काम करेंगे, तो आपको मालूम है सेम सेम घटता है, राइट राइट घटता है और घट के राइट ही देता है। तो राइट राइट घट के राइट देगा, तो उसी तरह से उसका डेटा भी घटेगा। 12 में से 10 घट के 2 देगा, 2 यानी कहने का मतलब फाइनली दाएं छोर से दूसरे अक्षर की बात कर रहा है। यानी हम पूरे यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो पार्ट है उसको हमने ये निष्कर्ष निकाला। निष्कर्ष ये निकला, घुमा के ये फिरा के यही कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला को यदि पलट दिया जाए तो दाएं छोर से दूसरा अक्षर कौन सा होगा। तो ये तो बताना बड़ा आसान है। अगर अंग्रेजी वर्णमाला ऐसे होता है ए से लेकर जेड तक, अगर हम उसको पलट दे तो वो ऐसा हो जाएगा। पलटने के बाद दाएं छोर से दूसरा अक्षर कौन होता है जी, बी होता है। हो गया। तो ये तो क्वेश्चन आसान था, इसलिए आपने पलट कैसे बना लिया। अगर मान लेते कोई बंदा बोले ना सर हम ये मेथड से नहीं चलेंगे, तो आपको कुछ नहीं करना है, राइट से दूसरा बोला ना, हम राइट से दूसरा नहीं, हम राइट को बदल लेंगे लेफ्ट में। उस स्थिति में आपको ये करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जो हमारा पहले वाला था उसी से काम चल जाएगा। राइट से दूसरा निकालने के बजाय हम लोग निकालेंगे बाएं से दूसरा। और हम लोग जानते हैं अंग्रेजी वर्णमाला को यदि नहीं पलटे तो बाएं से दूसरा कौन होता है, बी होता है। तो इस तरह हमारा आंसर हो जाएगा बी, और बी है ऑप्शन नंबर बी में। अच्छा हम ये वाला ऐसा क्यों कर रहे हैं, राइट को लेफ्ट क्यों ले लेते हैं अगर अंग्रेजी वर्णमाला को पलट दिया जाता है तो आपको मालूम है पलटने से पहले
जो इधर जरा गौर देखिए, पलटने के बाद जो अक्षर दाएं से अभी जैवा होता है वही अक्षर बाएं से पहले उसी स्थान पे रहता है। जैसे जैसे अगर सी की बात करें तो पलटने के बाद सी दाएं से तीसरा है, तो वही अक्षर सी पहले बाएं से तीसरा होता है। तो हम क्या कर रहे हैं, बस जस्ट इसी चीज का फायदा उठा रहे हैं कि अच्छा, पलटने के बाद दाएं से दूसरा बोल रहा है, तब पलटने के बाद दाएं से दूसरा बोल रहा है, तो हम एक काम करते हैं, ये पलटने के बाद ये अक्षर दाएं से अगर दूसरे स्थान पे है तो गारंटी है पलटने से पहले यही अक्षर बाएं से भी दूसरे स्थान पे रहा होगा। जैसे कि आपके सामने बी नजर आ रहा है, पलटने से पहले बी बाएं से दूसरे स्थान पर था, अब पलटने के बाद यही अक्षर दाएं तरफ से भी दूसरे स्थान पे है। यानी कहने का मतलब स्थान चेंज नहीं हो रहा है, नंबर वही है, बस लेफ्ट और राइट चेंज हो जाता है। इसलिए मैंने एक टेक्निक बताया कि अगर राइट से दूसरा बोले तो हम उसको जस्ट लेफ्ट बना लेंगे, लेफ्ट से दूसरा वही हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको यही वाला याद है, लेफ्ट वाला नंबर ही आपको याद है और आपको हर हाल में वही काम करना है। चलिए आगे आते हैं, अगला क्वेश्चन में आते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को उलट दिया जाए तो बाएं से 12वें अक्षर के दाएं 10वां अक्षर कौन सा होगा। चलिए फिर से आ गया क्वेश्चन। सबसे बड़ी बात, अंग्रेजी वर्णमाला को उल्टा जा रहा है, इसको ध्यान में रखना है। अब आगे आते हैं, थोड़ा घुमा फिरा के बोल रहा है बाएं से 12वें अक्षर के दाएं। मैंने आपको बोला था जब भी ऐसा क्वेश्चन दे इसको सॉर्ट आउट कर लेना फॉर्मूला के रूप में। देखिए एक बार बाएं बोला, उसके बदले में जो है हम लेफ्ट लिख दिए, फिर उस बाएं का डेटा दिया 12 तो उसके नीचे लिख दिए 12, फिर उसके बाद जो है बोला दाएं तो उसके लिए हम आर लिख दिए यानी राइट, और उसका डेटा दिया तो उसके नीचे लिख दिए। अब हम कुछ काम करेंगे, क्या काम करेंगे, तो हमको मालूम है डिफरेंट डिफरेंट जुटता है और जुट के क्या देता है, जो पहले आता है वही देता है। देखिए पहले बाएं आया तो जुटने के बाद बाएं से देगा, तो देखिए लेफ्ट और राइट जुट गया तो यहाँ लेफ्ट और राइट जुट के लेफ्ट देगा। और जब चूंकि लेफ्ट और राइट जुट रहा है तो उसका डेटा भी जुटेगा, तो 12 और 10 जुट के हो जाएगा 22। 22 करने का मतलब फाइनली बाएं से 22वां अक्षर की बात कर रहा है। तो मैंने आपको बोला था बाएं से 22वां अक्षर की ये बात कर रहा है फाइनली, यानी फाइनली लेफ्ट से 22वां अक्षर निकालिए। ये पूरा डेटा का मतलब यही निकल के आया। मैंने आपको बोला था कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आए आपको लेफ्ट बोले तो लेफ्ट को बदल लेना है राइट में, अगर बोले लेफ्ट से 22वां तो आप निकाल दीजिएगा राइट से 22वां। क्यों निकालते हैं सारा टेक्निक में बता दिया हूँ। तो हमसे पता करने को बोला गया लेफ्ट से 22वां अक्षर क्या होगा, हम निकालेंगे राइट से 22वां अक्षर कौन सा होगा। तो राइट से 22वां अक्षर निकालने के लिए फिर वही टेक्निक है, लेफ्ट वाले रैंक को हमको जो है राइट से 22वां निकालना है। और इस स्थिति में हमको एबीसीडी को पलटना नहीं है। तो अगर हम एबीसीडी को नहीं पलटे, ऐसा ही रहने दे, और हम राइट साइड से 22वां अक्षर निकालने चले तो हम तो ये बता ही नहीं पाएंगे, क्योंकि हमको लेफ्ट से 22वां तो मालूम है कि बी होता है, लेकिन राइट से 22वां हम याद ही नहीं किया, और मैंने आपको बोला भी नहीं था कि याद करना है। तो आपको आपको क्या करना है, आपको बस सिंपली ये सोचना है कि हम 22 में ऐसा क्या जोड़े कि वो 27 हो जाए। तो अगर हम 22 में 5 जोड़ेंगे तो 27, अच्छा तो यही 5 हमारा आंसर हो जाएगा। यानी कि राइट से 22वां करने का मतलब लेफ्ट से 5वां अक्षर की बात कर रहा है। लेफ्ट से 5वां अक्षर कौन होता है, ई होता है, यानी हमारा आंसर हो जाएगा ई। तो इस तरह से हम लोग निकालेंगे, यहाँ पे वो हमारा आंसर नहीं है। तो ये ऑप्शन में थोड़ा सा एरर है, यहाँ पे एक और ऑप्शन जुटेगा, वो हो जाएगा नॉन ऑफ दिस, या उसकी जगह ई होना चाहिए। अब इसको एक बार और अच्छे से समझते हैं, कैसे समझे। हमसे क्वेश्चन पूछा यदि अंग्रेजी वर्णमाला को पलट दिया जाए तो बाएं से 12वें के दाएं कौन सा अक्षर आएगा, बाएं से 12वें के दाएं 10वां। तो पहले तो इस डेटा को सॉर्ट आउट करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने के बाद हमें फाइनली ये पता चला कि बाएं से 22वां निकालना है। कब, पलटने के बाद। देखिए पलटने के बाद बाएं से जेड पहला हो जाता है, वाई दूसरा हो जाता है, इसी तरह से करते करते हमको 22वां निकालना है। पलटने के बाद 22वां निकालना बड़ा मुश्किल है। तो मैंने आपको बोला था कि इस टेक्निक में नहीं उलझना है, उलटने उलटने के चक्कर में नहीं पड़ना है। जो भी रैंक आएगा यानी जो भी डेटा आएगा उस डेटा को में जो लेफ्ट होगा फाइनली उसको राइट में खाली बदल देना है।
मैंने आपके सामने दो चॉइस रखा था, या तो आप ऐसे करके बनाइए, या नहीं तो आप क्वेश्चन को ही अपने अनुसार ढाल लीजिए। तो हमने जो है लेफ्ट को राइट बना दिया, और हम फाइनली निकालेंगे अब राइट से 22वां कौन होगा, वही हमारा आंसर होगा। और उस स्थिति में ये इसमें पलटने की जरूरत नहीं है, जब हम लेफ्ट को राइट बना लेंगे तो इसमें पलटने की जरूरत नहीं है। इसलिए ये वाला नहीं, हम इसमें निकालेंगे राइट से 22वां। हमेशा याद रखना है, ये जो राइट से 22वां निकल रहा है वो इसमें नहीं निकल रहा है, वो निकल रहा है आपका जो सीधा सीधा अल्फाबेट है उसमें निकालना है। तो राइट से 22वां निकालना है, राइट से 22वां तो हम बता ही नहीं पाएंगे। तो उसके लिए एक टेक्निक बताया था, 22 में से क्या जोड़े कि 27 हो जाए, 5। तो इस तरह से जो है हमारा आंसर हो जाएगा, ये हमारा लेफ्ट का रैंक हो जाएगा, यानी लेफ्ट से 5वां जो अक्षर होगा वही हमारा राइट से 22वां अक्षर होगा, यदि नहीं पलटा जाए तो आंसर हो जाएगा ई। तो इस तरह से जो है हम लोग निकालते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, और आज का लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन आज का हम लोग देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन है कि अंग्रेजी वर्णमाला को यदि उलट दिया जाए तो दाएं से 15वें अक्षर के बाएं 20वां अक्षर कौन सा होगा। मैंने बोला था उलट दिया जाए, इसको ध्यान में रखना है, और साथ ही जो भी डेटा दिया है नीचे उसको कन्वर्ट करना फार्मूला में। तो सबसे पहले तो यहाँ आते हैं, इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो कह रहा है कि दाएं से 15वें के बाएं 20वां अक्षर, तो एक बार दाएं बोला उसके नीचे 15 आ जाएगा, एक बार फिर बाएं बोला फिर 20 बोला उसके नीचे 20 आ जाएगा। उसके बाद कुछ काम करेंगे, क्या काम, मैंने बोला था डिफरेंट डिफरेंट जुटता है तो राइट और लेफ्ट आपस में जुटेगा, और जुट के क्या देगा, जो पहले आता है वही देता है। तो राइट और लेफ्ट जुट के राइट देगा, यानी 15 और 20 जुड़ के, यानी फाइनली राइट से 35वां अक्षर निकालना है। कब निकालना है, अंग्रेजी वर्णमाला को पलटने के बाद। अंग्रेजी वर्णमाला पहले ऐसे था, उसको पलटने के बाद ऐसा हो जाने के बाद आपको जो है दाएं छोर से 35वां अक्षर निकालना है। 35वां अक्षर क्या, अगर हम दाएं छोर से चलेंगे तो जेड आते आते 26 अक्षर ही तो अल्फाबेट खत्म हो जाएगा। तो मैंने आपको बोला था कि जब भी 26 से ज्यादा आ जाए संख्या, ये 26 से ज्यादा है, जब भी 26 से ज्यादा आ जाए तो उसमें से 26 को घटा दिया जाता है, और जैसे ही 26 को हम घटाते हैं तो आ गया 9, और जो जिधर से 35वां रहता है उधर से ही घटाने के बाद रैंक आता है, यानी 9 जो है ये राइट से ही आया, राइट से 9वां, 9वां अक्षर, यानी कहने को मतलब इधर से राइट साइड से 9वां अक्षर। और उलटने के बाद यदि दाएं से अगर आप 9वां अक्षर गिनिएगा तो पहला तो ए है, दूसरा बी है, इसी तरह से करते करते जो है 9वां हमारा आई हो जाएगा। तो हमारा आंसर आई होना चाहिए। एक तो ये तरीका है। दूसरा, अगर आप मान लेते ये नहीं पलट रहे हैं, आप चाह रहे हैं नहीं हम जो काम करें इसी में करना चाहते हैं, हमको इससे मतलब नहीं है, तो पहले तो ऐसा वाला निकाल लीजिए, ये आया राइट से 35वां, फिर इसको फाइनली 26 घटाए तो भी आ गया राइट से 9वां। अब हम इसको नहीं पलटने वाले हैं, ये राइट से 9वां नहीं पलटेंगे इसको। मैंने बोला था अगर राइट से बोलेगा तो उसको बस लेफ्ट में कन्वर्ट कर देना, हम राइट से 9वां नहीं निकालेंगे, हम लेफ्ट से 9वां निकालेंगे। और हमको याद है अंग्रेजी वर्णमाला को अगर नहीं पलटा जाए तो लेफ्ट से 9वां अक्षर आई होता है, मैंने आपसे रटवाया था। तो इस तरह आंसर हो जाएगा आई। ठीक है, ये वीडियो थोड़ा हो सकता है आपको कंफ्यूजिंग लगे क्योंकि ये चैप्टर ही ऐसा है, तो इस बात का ध्यान रखना है। इस वीडियो अगर एक बार समझ में नहीं आया तो इसको बार बार देखिए, अच्छे से देखिए, कंसंट्रेट करके देखिए, आपको जरूर समझ में आएगा। ये आज का लास्ट वीडियो था, लास्ट टॉपिक था ये। और भी क्वेश्चन हो सकते थे, मैंने उस क्वेश्चंस को नहीं दिया है, वो मैं चैप्टर्स के माध्यम से आपको सॉल्व करवा दूंगा। थैंक यू।